अगर आप यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हैं तो पेपर के बाद आपको टेस्ट देना होता है टाइपिंग का और उसके लिए आपको प्रैक्टिस करने की आवश्यकता होती है। तो आज हम एक फ्री प्लेटफॉर्म के बारे में बताएंगे जहां से आप अपने टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये पूरा एग्ज़ाम से ही रिलेटेड टाइपिंग यहाँ पे होती है। आपको पहले गूगल क्रोम पे जाना है और यहाँ पे सर्च करना है एआर टाइपिंग, जिसमें आपको फर्स्ट लिंक मिल जाएगा। आपको पहले इस लिंक पे क्लिक करना है और अगर आप इस प्लेटफॉर्म पे नए हैं तो सबसे पहले आपको अपना यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको लॉगिन बटन या आप अगर नए होंगे तो वहाँ न्यू यूज़र बटन दिखेगा, जहाँ से आप अपना अकाउंट बना सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऑप्शन ऑल एग्ज़ाम टाइपिंग। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। फिर आपको सर्च करना है यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर। यहाँ आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों की प्रैक्टिस करने के लिए मिल जाएगा। पहला होता है हिंदी के लिए, पहला हिंदी के लिए होता है, दूसरा इंग्लिश के लिए होता है। तो अभी हम इंग्लिश का देख लेते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करने का आ जाएगा इंग्लिश। डेट सिलेक्ट कर लो, यहाँ से डेट सिलेक्ट कर लो और फिर यहाँ से आप एक कोई सा भी मीडियम ले लो यहाँ से और यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर दो। फिर यहाँ पे आपको स्टार्ट बटन दिख जाएगा, यहाँ पे आप क्लिक करके आप टेस्ट दे सकते हैं। अब यहाँ पे अब देखो आपको पैराग्राफ मिल जाएगा जहाँ से आप टाइपिंग कर सकते हैं और यहाँ पे आपको सबमिट बटन दिख जाएगा जहाँ पे आप टेस्ट को सबमिट कर सकते हैं। इससे रिलेटेड आपको कोई क्वेरी हो तो टेलीग्राम में आपको लिंक दे दिया जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन करके पूछ सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें।